बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह दवाखाना की तरफ से तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक है खांसी का इलाज कैसे किया जाए और ये खांसी क्यों होती है, इसके क्या नुकसानात हो सकते हैं। नाज़रीन, खांसी मौसम गर्मा और सरमा का एक आम सा मर्ज़ है जो बच्चों, बड़ों और बूढ़ों सभी को मुतासर करता है। खांसी की सूरत में सांस में तंगी होना या खिच कर आना, दम घुटना और ख़ास तौर पर रात को सोते वक्त और सुबह उठते वक्त खांसी आती है। और अक्सर औक़ात खांसी के साथ बलगम भी आता है जो कि इंतहाई तकलीफ दह अमल है। अगर खांसी का बर वक्त इलाज ना किया जाए तो ये फेफड़ों को कमज़ोर कर देती है और ज़ख्म भी कर देती है, जिसकी वजह से मुंह से खून आना शुरू हो जाता है या फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है या दमा जैसे मर्ज लाहक हो सकते हैं। क्योंकि जब दिमाग से रेशा गिरता है तो सांस की नाली के जरिए सीधा फेफड़ों में जाता है और फेफड़ों के सुराखों को बंद कर देता है। ये फेफड़े स्पंज की शक्ल के होते हैं जहाँ पर खून और ऑक्सीजन का इंटरेक्शन होता है। जब रेशा फेफड़ों के अंदर गिरता है तो फेफड़ों को चपेट जाता है, फेफड़े इसको ऊपर उछालते हैं और खांसी की आवाज़ निकलती है। अगर रेशा कच्चा हो तो वो नहीं निकलता, वो चिपक कर रह जाता है। जब रेशा पक जाता है तो खांसने से बलगम की सूरत में बाहर खारिज होता है। खांसी की जितनी भी मेडिसिन या सिरप दिए जाते हैं, एक तो उनके साथ नींद बहुत ज़्यादा आती है, दूसरा ये मेडिसिन बलगम को गाढ़ा कर देते हैं। जब बलगम फेफड़ों से उतर जाता है तो खांसी खुद ब खुद ख़त्म हो जाती है। अगर इसका इलाज ना किया जाए तो फेफड़े झटके मार मार कर ज़ख्मी हो जाते हैं और बाज़ औक़ात ये खांसी ज़्यादातर सिगरेट नोशी, तंबाकू नोशी, डस्ट, धुआं, गर्द व गुबार, फैक्ट्री में काम करते वक्त डस्ट की वजह से भी खांसी हो जाती है। फिर आहिस्ता आहिस्ता दमा या टीबी का अर्जा भी लाक हो जाता है। लिहाजा कभी भी खांसी को लाइट ना समझा जाए, इसका बर वक्त इलाज किया जाए ताकि सांस में दुश्वारी पैदा ना हो। अभी मैं आपको खांसी का इलाज बताता हूँ, उसके अज़ा नोट फरमा लें। मलट्ठी 20 ग्राम, काकड़ा सिंगी 20 ग्राम, शक्कर तेगाल 20 ग्राम, सौंठ 20 ग्राम, पिपला मोल 20 ग्राम, छोटी इलायची 20 ग्राम। तमाम चीज़ों को लेकर बारीक पीस लें और किसी कपड़े से छान लें। इसमें एक पाव शहद खालिस डालकर माजून बना लें। छोटे बच्चों को आधा चाय का चम्मच सुबह शाम दें और बड़ों को 1 चाय का चम्मच सुबह शाम दें। इंशाअल्लाह ताला 1-2 दिन में खांसी से आराम आ जाएगा और बलगम भी खारिज हो जाएगी। बलगमी खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन है। कोई भी खांसी उसके लिए ज़बरदस्त चीज़ है, बहुत ही बेहतरीन और आजमाया नुस्खा है। इसको बनाए इस्तेमाल करें और हमें अपनी दुआओं में याद रखें। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। अल्लाह ताला हम सब का हमें नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।